कराची के साबिक नाज़िम सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने हुकूमत पंजाब को डेंगू से बचाव के लिए अपनी खिदमत फराहम करने की पेशकश कर दी। कराची में खिदमत खल्क फाउंडेशन के दफ्तर से बारिश और सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान रवाना किया गया। इस मौके पर मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि हमें डेंगू से बचाव का तजुर्बा है, शरीफ चाहें तो वो पंजाब में काम करने को तैयार है। अल्ताफ हुसैन ने आवाम से मुतासरीन की इमदाद के लिए अपील की है। उन्होंने कहा कि हुकूमत इन फलाही इदारों को सहूलियात दे जो कि मुतासरीन की इमदाद करना चाहते हैं। एमक्यूएम राब्ता कमेटी ने कहा है कि सैलाब मुतासरीन की इमदाद का काम अकेले एमक्यूएम के बस की बात नहीं। जिस लेवल पे तबाही आई है आज सिंध में, वो किसी एक एनजीओ के करने का काम नहीं है। किसी एक एनजीओ एमक्यूएम के खिदमत फाउंडेशन जैसी एनजीओ के अकेले करने का काम नहीं है। उससे सारी तबाही कंट्रोल हम नहीं कर सकते। डेफिनेटली हर हाल में हुकूमती मशीनरीज को एक्टिवेट होना पड़ेगा। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि वज़ीर आला पंजाब चाहे तो डेंगू वायरस से बचाव के लिए एमक्यूएम से इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं। सिंध में होने वाले तूफानी बारिशों के 22 मुतासरा अफराद के इमदाद के लिए खिदमत खल्क फाउंडेशन की जानिब से इमदादी सामान की अंदरूनी सिंध रवानगी के मौके पर राब्ता कमेटी के रुकन सैयद मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि एमक्यूएम ने कुदरती आफात से मुतासरा अवाम की हमेशा बढ़ चढ़कर खिदमत की है। उनका कहना था कि बारिश से मुतासरा अफराद के लिए KKF के तहत सजावल, नवाबशाह और मीरपुर खास में फील्ड अस्पताल ने काम शुरू कर दिया है। वो फील्ड हॉस्पिटल मीरपुर खास में एक फील्ड हॉस्पिटल होगा जो कि इर्द गिर्द के तमाम अजला तमाम शहरों को और गांव के लोगों को, गांव और तमाम जो भी एरिया है उसको कवर करेगा। एक ही फील्ड हॉस्पिटल हमारा सजावल में होगा जो कि बदीम ठट्टा और इर्द गिर्द के तमाम इलाकों को कवर करेगा, और एक फील्ड हॉस्पिटल हमारा नवाबशाह में होगा। मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब चाहे तो डेंगू वायरस के खिलाफ एमक्यूएम के तजर्बे से फायदा उठा सकते हैं। हम मियां शहबाज शरीफ साहब को एमक्यूएम की जानिब से ये ऑफर करते हैं कि अगर वो समझते हैं कि हम कहीं से पंजाब के लोगों की खिदमत उनकी गवर्नमेंट के साथ मिलकर कर सकते हैं, पंजाब के लोगों की मदद करना चाहते हैं, इस डेंगू वायरस में अपने तजुर्बे से मदद करना चाहते हैं, अपनी जान और माल से मदद करना चाहते हैं, अगर पंजाब की इंतजामिया चाहे। राब्ता कमेटी के रुकन का कहना था कि बारिश से मुतासरा अफराद को दरपेश मुश्किलात के लिए सिंध हुकूमत कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम कायम करे। ताहम मुतासरीन की बेहतर इमदाद के लिए ज़िली हुकूमतों को फ़ाल करना जरूरी है। एमक्यूएम अगवान मुस्तफ़ा कमाल चयो त ही वक्त सियासत करण जो न पर बरसात मुतासरन ते ध्यान ॾियण जो आहे। जेकॾहिं शहबाज शरीफ चाहे त डेंगू वायरस मामले ते एमक्यूएम साण गॾिजी कम करे सघे थी। कराची में मीडिया सां ॻाल्हाईंदे मुस्तफ़ा कमाल ॿुधायो त एमक्यूएम बरसात मुतासरन जी सहायता लाइ सेक्टर सतह ते कमेटियूं जोड़े छॾियूं आहिनि ऐं खिदमत खल्क जी ऑफिस में 24 कलाक इन सिलसिले में कम जारी आहे। हुन चयो त जेकॾहिं पंजाब जो वॾो वज़ीर शहबाज शरीफ चाहे त एमक्यूएम साण गॾिजी कम करे सघे थी। एमक्यूएम अगवान चयो त ही वक्त सियासत करण जो न पर मुतासरन ते ध्यान ॾियण जो आहे। अवाम भी वध में वध बरसात मुतासरन जी मदद करे। मुस्तफ़ा कमाल चयो त सिंध में बरसात मुतासरन जी बहाली लाइ कमांड ऐं कंट्रोल सिस्टम जोड़ण घुर्जे।